श्री राम भाई प्रवीण भाई ने फ़ोन लिया है 13 प्रो प्लस। और भाई इसका चार्जर है 120 वाट का। और भाई साथ में अल्ट्रा वॉच दी है अपन। और मैं कल में 500-700 रुपये देने पड़े हैं। और यो फ़ोन रहा भाई वाटर प्रूफ। ले भाई, भाई तो बिना बताई सरप्राइज दे दिया है। ले भाई, इधर लग गया प्रवीण भाई। बहुत बढ़िया भाई। भाई अपना इंस्टाग्राम का पेज है भाई राजेश कम्युनिकेशन, एक बार विजिट करो। और भाई क्या कहना चाहोगे? भाई जरूर था, जरूर आओ। और एक नंबर की चीज, एक नंबर की दुकान।